इस्तेमाल करो, हाथ पाओ, माउंट एवरेस्ट पे जाओ, मून पे जाओ, यहाँ पड़े रहने से कुछ नहीं होगा। अफीम, चरस, गांजा के बीच गुनगुनाने से कुछ नहीं होगा। अगर यही भक्ति है, यही भगवान है, हरे राम हरे कृष्ण जिसका जप जपते रहते हो, तो उतार के फेंक दो इन मालाओं को, बहा दो इन फूलों को बागमती नदी की धारा में, वहां ज्यादा शोभा देंगे। देखो ओ दीवानो, तुम ये काम ना करो, राम का नाम बदनाम न करो, बदनाम न करो। हरे कृष्ण हरे राम